सब्सक्राइब कीजिए शिवम टेक्निकल गुरु को। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो हेलो गाइज, मैं हूं शिवम टेक्निकल गुरु। तो देखिए, मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि कैसे आप फनी वीडियोज के लिए आप साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करेंगे। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाने वाला हूं। आपका भाई आ चुका है शिवम टेक्निकल गुरु। तो अब नो टेंशन, क्योंकि अब जितने भी साउंड इफेक्ट होते हैं फनी वीडियो के, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सर्च करके आपको डाउनलोड करके सुनाऊंगा और मैं आपको दिखाऊंगा इस प्रकार से आपको डाउनलोड करना है। तो अगर आप अभी तक हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज हमारे चैनल को ठोक दीजिए लाइक एंड सब्सक्राइब। तो मैं चलता हूँ मोबाइल स्क्रीन पे, वीडियो को स्किप ना कीजिएगा। तो मैं चलता हूँ मोबाइल स्क्रीन पे। तो आपको देखिए, फनी वीडियो के लिए आपको जो भी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना है तो आपको क्या करना होगा कि क्रोम ब्राउजर को ओपन करना होगा। तो देखिए, मैंने ऐप लॉक भी लगाना बताया है, हमारे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाकर के ऐप लॉक लगाना भी जान सकते हैं। तो देखिए, मैं यहाँ पे आपको क्या करना है, इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होता है जब क्रोम ब्राउजर को ओपन करते हैं। तो आपको यहाँ पे सर्च करना है मिक्स किट। तो देखिए, मिक्स किट जो ऑप्शन आप सेलेक्ट करके यहाँ पे सर्च करेंगे तो जो ऊपर सबसे आएगा फर्स्ट नंबर पे वेबसाइट, उसी को आपको ओपन करना है। तो मैं आपको बता दूं कि ये वेबसाइट क्या है, और ये देखिए फ्री है। ये आप यहाँ से देख सकते हैं, फ्री एक्सेस है। आपको यहाँ पे कोई भी क्रेडिट अपने डिस्क्रिप्शन में देने की जरूरत नहीं होती। तो यहाँ से देख सकते हैं, आपको यहाँ पे एक इंटरफेस मिलता है साउंड इफेक्ट का। तो आपको यहाँ से साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करना है। तो आपको साउंड इफेक्ट पे क्लिक करना होगा। देखिए, मैंने यहाँ पे टच कर दिया साउंड इफेक्ट पे। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा है फ्री साउंड इफेक्ट। तो यहाँ पे आपको इस पे आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है। यहाँ पे सर्च आप मेन्यू देख रहे हैं, इस पे आपको क्लिक कर करके यहाँ पे फनी लिखना है। फनी साउंड इफेक्ट या फनी भी लिख दिए तब भी यहाँ पे आ जाता है, या आप कॉमेडी लिख सकते हैं। यहाँ पे देखिए, जैसे मैं यहाँ पे कॉमेडी यहाँ पे देख सकते हैं, फनी पे भी आ गया 52 फ्री है। यहाँ पे साउंड इफेक्ट यहाँ से आप देख सकते हैं, यहाँ पे बहुत सारे आ गए हैं। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं, मैं अभी चेक कराऊंगा। उसके बाद आपको यहाँ पे जैसे कॉमेडी वीडियो बना रहे हैं आप, तो यहाँ पे आप लिखेंगे कॉमेडी। तो देखिए, मैं यहाँ पे लिख दिया कॉमेडी। तो यहाँ पे इस प्रकार से इंटरफेस ओपन होगा। तो ये देखिए, सर्च हो गया। तो देखिए, कॉमेडी के लिए यहाँ पे 3900 कम से कम 90 ठो आपको यहाँ पे दिया गया है, 79। तो यहाँ पे देख सकते हैं, बहुत सारे कॉमेडी यहाँ पे मिल जाते हैं। यहाँ से आप फ्री इन सब साउंड इफेक्ट को यूज कर सकते हैं। तो देख सकते हैं, मैं आपको बता दूं कि यहाँ से कैसे इसे डाउनलोड करेंगे। तो आपको क्या करना है कि ये सब अनलिमिटेड है। तो यहाँ पे जब देखिए, जैसे मैंने यहाँ पे भी सर्च किया हूँ, आपको यहाँ पे सब चीज़ डाउनलोड करना है। कैसे कैसे जैसे कि मैं यहाँ पे फ़नी लिखा हूँ, तो फ़नी को जब आप सर्च करते हैं तो इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होता है। तो देख सकते हैं, आपको यहाँ पे डाउनलोड ऑप्शन दिखाई देता होगा। तो ये देखिए, ये थोड़ा सा नेटवर्क स्लो है इसलिए आपको यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहा है। तो मैं अभी पेज थोड़ा सा लोडिंग दिवा रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे देखिए आएगा, यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन अभी नहीं आ रहा है। देखिए, यहाँ पे पेज जो है लोडिंग हो चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ये डाउनलोड का ऑप्शन दिखाई देता होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं, बहुत ही छोटे छोटे समय का ये फ़नी आपको इफेक्ट यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आप सब चीज़ डाउनलोड यहाँ से कर सकते हैं। ऐसे ही सब देखिए, थोड़ा सा नेटवर्क स्लो होता है तो आपका ये जो यहाँ पे जो डाउनलोड का ऑप्शन है ये नहीं दिखाई देता है। लेकिन जैसे नेटवर्क आ जाएगा तो यहाँ पे आपको डाउनलोड का ऑप्शन दिखाई देने लगेगा। तो आप यहाँ से डाउनलोड कर करके अपने फनी वीडियो में यूज कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो को देखने के बाद आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो भाइयों।